गुड मॉर्निंग गाइस। वाओ, ओहो, ये देखो एरोप्लेन। अरे नो नो नो, इसको ये देखो, कलेक्टिंग हमारा बास्केट है ये। ओ ओ ओ, वाओ, ओहो, ये देखो सीएनजी ऑटो रिक्शा। अरे ये तो चल रहा है। अरे इसको भी कलेक्ट करते हैं। चलो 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 चलो। वाओ, एलिफेंट घूम रहा है, इधर देखो। ओके, तो इसको नीचे रखो। ओहो, वाओ वाओ, ये देखो जू ट्रक। ओके ओके, वेरी नाइस। तो इसको भी हम वहां पर रखते हैं और प्लेन को साइड करो ऐसे। वाओ, ओ फ्रॉग। अरे फ्रॉग को पहले उठाते हैं यहाँ से। ओ ओह, नो नो नो, अरे ये तो मुझे काट लेगा। नहीं नहीं, इसको कुछ नहीं करेंगे। इधर से एलिफेंट को उठाते हैं। वाओ, ये देखो। ओके, तो इसको इस बकेट पे रखते हैं। अरे वाओ, ओके, और फ्रॉग को आप यहाँ से फुम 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 फुम। वाओ, आ गया मेरे हाथ पे फ्रॉग। ओके, तो दोनों यहाँ पर रुको और चलो चलो। वाओ, 3D कार। वाओ गाइस, वेरी नाइस। ये देखो, रिमोट भी मिल गया। अरे चक्का भी घूम रहा है, इधर देखो। ओके, पुम 1 2 3। ओहो, वाओ वाओ, इसको भी वहां रखो और चलो चलो चलो। ये देखो। अरे ये क्या, चलो इसको यहाँ से लेते हैं। वाओ, एरोप्लेन। अरे नीचे चक्का घूम रहा है। ओके, और इसको रखो और चलो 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 चलो, आगे चलो। ओ वाओ, ये क्या, हे दोनों यहाँ पर फाइट कर रहे हो क्या? अरे इसको चलो हेल्प करते हैं। आओ, ये देखो अभी चल रहा है, पहले नहीं चलता। अरे ओए, रुक जा रुक जा। अबे इसको करते हैं ऑन, तो हो जाएगा, वो भी रुकेगा दोनों। वाओ, ओहो। ओके, तो दोनों को सीधा वहां पर डालो और चलो आगे चलो। वाओ, ये देखो, दोनों यहाँ पर अभी भी नाच रहा है। वाओ, इधर देखो। ओहो, ये देखो डायनासोर। तो मैं कैसे जाऊंगा वहां पर? अरे ये दोनों गाड़ी चुराना है हमें। ओ ओ गाइस, ये देखो पानी के अंदर ये क्या, ऑयल टैंकर। अरे गाइस देखो, इसको मैंने उठा दिया। आप लोग जल्दी हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब करो। ओके, तो अब चलो डायनासोर को यहाँ से उठाते हैं और हम वहां पर जाना पड़ेगा हेलीकॉप्टर और ट्रक को। वाह, ये देखो, ये तो ऑन हो गया, चालू हो गया। तो इसको वहां पर रखना पड़ेगा वरना मेरे को अटैक करेगा ये। तो चलो, सबसे पहले यहाँ से ट्रक को लेंगे। ओ वाओ, इतना बढ़िया ट्रक। ओ नो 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 नो, गिर गया और डूब जा रहा है। अरे वाओ, मिल गया। ओके, वेरी नाइस। तो इसको हम फिर से वहां पर कलेक्ट करेंगे और उसके बाद करेंगे हेलीकॉप्टर को। वाओ, इतना बड़ा हेलीकॉप्टर, ये देखो। ओए, अरे इसको मैंने सचमुच गिरा दिया। ओके, तो इसको बूम बूम बूम, अब बूम नहीं करता हेलीकॉप्टर। तो चलो हेलीकॉप्टर को भी वहां रखते हैं और चलो आगे चलते हैं। चलो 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 चलो। ओके, और यहाँ से इसको लाओ और डायनासोर को नीचे रखो। ये देखो डायनासोर का रिमोट। ओहो वाओ, इसको पॉज करो। ओह, स्टार्ट। अरे ये तो चल रहा है। और उसके बाद ये देखो फ्रॉग, इसको ऐसे छोड़ देते हैं। जाओ तुम जहाँ जाना है। और एलिफेंट को भी छोड़ते हैं, एलिफेंट बहुत तेजी से जाता है। ये देखो हेलीकॉप्टर, जिसको मैंने वहाँ से ये देखो। वाह, और ये देखो ट्रक, इसको भी वहाँ रखते हैं और इसके ऊपर डायनासोर को रखते हैं। डायनासोर लेके ट्रक कहाँ जाएगा? ये देखो एलिफेंट, मैंने कहा था ना तेजी से जाता है। पुम, अरे। और उसके बाद ये देखो एरोप्लेन, एरोप्लेन भी बहुत बढ़िया। ये देखो सीएनजी ऑटो रिक्शा, वो भी ठीक है। ये देखो एरोप्लेन, फिर से वो देखो डायनासोर। और इधर देखो रिमोट कंट्रोल कार है क्या, 3D क्या नाम लिखा हुआ है, देख सकते हो। और आप लोग चैनल को जल्दी सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और चलो बाय।